तो देखिए दोस्तों, आज मैं क्या बना रही हूँ, फ्राइड राइस। तो देखिए अभी मेरा चावल हो रहा है और गाजर और बीन्स दिए हैं और खड़े गरम मसाला दिए हैं, वो भी अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगा। और मेरा जो गाजर और बीन्स है वो भी अच्छे से पक जाएंगे। तो जो हम जो फ्राइड राइस बनाएंगे उसको बनाने में इतना ये नहीं होगा, फ्राई करके देते हैं दोस्तों इतना अच्छा नहीं लगता है। इस तरह का बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा बनेगा। यहाँ मेरी बेटी का खिचड़ी बन रहा है। तो देखिए चिकन डाल दिए हैं छोटे छोटे टुकड़ों में। देखिए थोड़ा वेजिटेबल्स दे दिए हैं, थोड़ा चिकन भी दे दिए हैं। ये देखिए चिकन ज़्यादा नहीं दिए, थोड़ा सा ही दिए। देखिए बोनलेस चिकन है, तो देखिए दे दिए हैं। तो बस मेरी बेटी का यहाँ प्लेन खिचड़ी हो रहा है और फ्राइड राइस का चावल हो रहा है।